वालेकुम कलीम साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें दोबारा टाइम दिया। आज हम एक नई वीडियो करने जा रहे हैं। उसका टॉपिक है टिनिटस मास्किंग और टिनाइटस मास्किंग। अब आप बताइएगा कि आप इसको किस तरह से मास्किंग करेंगे और ये क्या चीज़ होती है। टिनिटस मास्किंग असल में क्या चीज़ होती है? जी वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम कलीम है। मैं आज टिनाइटस मास्किंग के बारे में बताऊंगा कि टिनाइटस मास्किंग किस तरह से की जाती है। असल में टिनाइटस एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि अमूमन पेशेंट्स को साई साई की आवाज़ कानों में आती रहती है और जिसकी वजह पर वो डिस्टर्ब होते हैं बहुत ज़्यादा। अमूमन ये तन्हाई में बैठ के बहुत ज़्यादा फ़ील होती है और कई लोगों को अमूमन हर वक्त फ़ील हो रही होती है। ये शहजाद साहब हैं जिन्हें टिनाइटस की प्रॉब्लम है। इनके लेफ़्ट ईयर में टिनाइटस हर वक्त महसूस होता है, जिसको हमने आज मास्किंग के ज़रिए बेहतर करना है। ये हमारे कोलीग भी हैं और इन्हें टिनाइटस की प्रॉब्लम है और आज हम इनसे पूछेंगे कि इन्हें टिनाइटस की प्रॉब्लम कब से है और क्या प्रॉब्लम फ़ील करते हैं ये। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम शहजाद है जी। जी मुझे बिल्कुल लेफ़्ट ईयर में टिनाइटस है और मुझे जो फीलिंग होती है वो लाइक का एक रिंगिंग सी इस तरह से साउंड मुझे हर वक्त जो फील होती है। ऑलमोस्ट 6 मंथ हो चुके हैं इसको फील करते हुए। स्लोली एंड ग्रेजुअली ये इंक्रीज़ हो रहा है। तो मैंने आज फिर कलीम साहब से कहा कि आज हम डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं इसके ऊपर टिनाइटस मास्किंग के लिए। तो हम इंशाल्लाह शुरू करते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि मुझे क्या फ़ील हो रहा है। ये एक हेरिंग है, टिनाइटस मास्किंग के लिए हम यूज़ करेंगे और शहजाद साहब को लगा के फिर पूछेंगे कि इन्हें क्या फ़ील हो रहा है। अब ठीक। हमारे नाज़रीन के लिए कि ये टिनाइटस मास्किंग जो आपने बताए हैं, ये यानी अलग से हेयरिंग एड होता है इस प्रॉब्लम के लिए? नहीं, अब जो हेरिंग एड आ रहे हैं वो ज़्यादातर हेयरिंग के लिए भी काम करते हैं और टिनाइटस मास्किंग के लिए भी काम करते हैं। पहले होता था कि मास्किंग के लिए अलग हेयरिंग एड आते थे, लेकिन अब उन्होंने मास्किंग का उसी हेयरिंग एड में बिल्ट इन कर दिया ताकि आपको हेयरिंग की प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो और टिनाइटस मास्किंग भी होती रहे। ठीक, तो जो हेयरिंग एड टेस्ट करने लगे हैं उसका नाम है कोई पर्टिकुलर? देखिए ये हेयरिंग एड तो है, मोमेंट हेयरिंग एड है, लेकिन हमने मास्किंग करनी है। मास्किंग के लिए हम इसको डेमो के तौर पे इनको चेक करवाएंगे कि इन्हें मास्किंग में टिनाइटस में क्या बेहतरी आ रही है। ठीक है, प्रोग्रामिंग कर रहे हैं। प्रोग्रामिंग कर रहे हैं हम। ये शहजाद साहब को मैंने अब मास्किंग के लिए लगाया है। शहजाद साहब, अब आपको कैसा महसूस हो रहा है कि आपका जो टिनाइटस है वो अब आपको फील हो रहा है या नहीं हो रहा, मुझे ये बताइएगा। जी बिल्कुल कलीम साहब, अभी इस वक्त जो मुझे अपना टिनाइटस है वो बिल्कुल फ़ील नहीं हो रहा और जो आपने अभी टोन्स मुझे दिए नॉइज़ वो फ़ील हो रही हैं और मैं कंफर्टेबल फ़ील कर रहा हूँ इस वक्त। मुझे ये बताइएगा कि आपको टिनाइटस ज़्यादा लग रहा है या जो मैंने टोन दी हैं वो आपको ज़्यादा लग रही हैं? नहीं, मेरा जो टिनाइटस है वो इस टाइम जो है वो बैकग्राउंड में काम कर रहा है और जो आपने टोन दी है वो मुझे सुनाई दे रही हैं और कंफर्टेबल फ़ील कर रहा हूँ मैं उसमें। ठीक हो गया, अब आप कंफर्टेबल जी इस वक्त बिल्कुल मैं प्रॉब्लम नहीं हो रहा नहीं, किसी बिल्कुल किस्म का भी? नहीं, बिल्कुल नहीं, इस वक्त मैं कंफर्टेबल फ़ील कर रहा हूँ। जी क्लीन साहब, मुझे ये पूछना था, ये जो आपने मास्किंग की है ये साउंड थेरेपी, अगर मैं ये कहूँ, ये टेक्निकली साउंड थेरेपी कहलाती है? जी बिल्कुल, ये साउंड थेरेपी कहलाती है। ठीक है, इसी से हम अमूमन ये होता है कि इसको आपके ब्रेन को डाइवर्ट करना होता है। ठीक है, ठीक है। तो इसके लिए तो हम डायरेक्ट भी तो मोबाइल में सुन सकते हैं ना, तो इसके लिए हेयरिंग एड की क्या जरूरत है? देखिए, हेयरिंग एड में उन्होंने डिफरेंट पिच दी होती हैं। आप मोबाइल से सुन सकते हैं, हो सकता है उसकी टोन्स में फ़र्क हो सुनने में और वो आपका लॉस भी शूट कर सकती हैं। स्पेशली ये बनाया ही हेयरिंग एड इसलिए गया है कि आपके टिनाइटस को क्योर करें ताकि आपको प्रॉब्लम फील ना हो। ठीक ठीक। तो आप ये बताइएगा कि आप इससे पहले भी यूज़ कर चुके हैं साउंड थेरेपी या फर्स्ट टाइम आपने ये साउंड थेरेपी यूज़ की है और आपको कैसा फील हुआ है? नहीं बिल्कुल, मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रहा हूँ मैं, पहले मैंने नहीं यूज़ किया। 6 मंथ पहले मुझे ये टिनाइटस स्टार्ट हुआ था, तो उसके बाद मैंने अब ये प्लान किया कि इसको हम ट्राई करते हैं और मैं वेरी कंफर्टेबल फील कर रहा हूँ। क्लीन साहब, ये इनको कितनी देर यूज़ करनी पड़ेगी? फॉर लाइफ इनको यूज़ करनी पड़ेगी या कुछ अर्से के बाद ठीक हो जाएगा? देखिए, इसका पीरियड जो बताया जाता है वो 2 मंथ से 1 साल है। ठीक है, इसके अंदर इनका जो टिनाइटस है वो बैकग्राउंड में चला जाता है। ओके। ठीक है, अब डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी इनका टिनाइटस बैकग्राउंड में जाता है।
क्या ये हेयरिंग एड पे भी डिपेंड कर रहा होता है, क्योंकि इनका हेयरिंग लॉस तो नहीं है? नहीं, हेयरिंग एड पे डिपेंड नहीं करेगा, इनके लगाने पे डिपेंड करेगा कि कितनी देर इन्होंने इस्तेमाल किया, कितनी देर मास्किंग की। जितना ज़्यादा मास्क करेंगे उतना ही इनके लिए बेहतर होगा। ठीक है, तो इनकी ब्रेन जो है वो खुद ब खुद प्रोग्राम हो जाएगी। जी बिल्कुल। कि इनको वो आवाज़ें जो हैं टिनेटस वो बैकग्राउंड में ले जाएगा उसको और वो इन्हें फील नहीं होगा। ठीक है शहजाद साहब, इसको प्लीज़ रेगुलरली यूज़ करें, फिर हम आपका जो है अपडेट करेंगे जी, 2 इंशाल्लाह। मंथ्स के बाद और 3 मंथ्स के बाद। जी इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आप लोगों ने टाइम दिया। थैंक यू।